आज अपन सीखेंगे कि अपन पिज़्ज़ा कैसे बनाते हैं। सबसे पहले अपन लेंगे चटनी और उसको खोलेंगे। तो सबसे पहले इसको खोलेंगे, चटनी खुल गया है। अब अपन इसको स्प्रेड करते हैं। तो अब अपन लेंगे सेजवान चटनी और फिर इसको एक चम्मच में डालकर, इतना बहुत होगा, अब अपन इसके अंदर लगाएंगे अच्छे से। अब इसको स्प्रेड करेंगे कुछ इस प्रकार। तो अब अपन लेंगे चीज़ और फिर अपन डालेंगे पिज़्ज़ा में, क्योंकि आज बनने वाला है चीज़ी पिज़्ज़ा। तो सबसे पहले अपन इसको ओपन करेंगे कुछ ऐसे। याद रखना कि आपको जितनी आवश्यकता है उतनी आप लें। तो मेरे को वो ज़्यादा नहीं चाहिए, चीज़ी पिज़्ज़ा बना रहे हैं। और अभी अपन इसको खोलते हैं फटाफट से। ये लो, ये लगभग खुल ही गई है। इतनी मुझे चाहिए, मैं इतनी इसको एक जार में कट कर रही हूँ। चलिए प्लीज बहुत होगी। चलो इसको थोड़ा सा टेस्ट करते हैं पहले। ये बहुत अच्छी है। और खींचने में इसको इस जार के अंदर खींचते हैं। मुझे लगता है कि अपन को और चाहिए रहेगी, लेकिन अभी देखते हैं अब इतने में होगा या नहीं। अच्छे से खींच लेते हैं इसको। तो अभी फिलहाल छोटा सा ही पीस बचा है, अपन इसको भी फटाफट से यहाँ इसके अंदर खींच लेते हैं। लो, दिस इज फिनिश। चलो अब इसको देखते हैं कि कितना है। तो देखो ये यहाँ तक का जार बन चुका है। अब अपन इसमें पिज़्ज़ा के अंदर ऐसी बहुत सारी चीज़ डालते हैं। चलो देखते हैं कैसी लगती है। ये देखो, बहुत ज़्यादा अच्छा चीज़ी पिज़्ज़ा बनेगा। देख, काम करते सारे डाल देती हूँ और इसको बंद कराएंगे। वाह, ये बहुत अच्छा पिज़्ज़ा बनने वाला है। अभी बहुत कम चीज़ है, चलो और चीज़ डाल। वो बहुत ज़्यादा हो गई है। अपन ने बहुत भर लिया है ये चीज़, क्योंकि चीज़ पिज़्ज़ा बनाएंगे तो इसमें चीज़ की तो बहुत ज़रूरत होगी। ये देखिए, वापस अपन ने इतना ज़्यादा भर लिया, वापस में इसमें चीज़। देखो ये और अपन चीज़ डाल रहे हैं। ओ, ये बहुत अच्छा बनने वाला है आगे जाकर। अभी अपन ने और चीज़ ले ली है। चलो अब और चीज़ लेकर इसमें डालेंगे। अब पूरा जार ही डाल देती हूँ। वाह, इसको कहते हैं ना चीज़ी पिज़्ज़ा। अब अपन लेंगे कुछ इस प्रकार की चिली फ्लेक्स और इसको भी धीरे धीरे कर अभी डालेंगे, ताकि वो जो चीज़ के साथ मेल्ट हो जाएगा तो वो अच्छा लगेगा। अब अपन ये वाली चिली फ्लेक्स डालते हैं। ये वाली बहुत अच्छी लगती है। और आप भी एक बार, अगर आपके घर में माइक्रोवेव है तो ये ऐसा पिज़्ज़ा ट्राई करना, बहुत अच्छा लगता है। ये देखो, अब ऐसे डालने के बाद अब अपन इसको माइक्रोवेव में, अब अपन इसको यहाँ पे रखकर ग्रिल मोड पे 5 मिनट सेट करेंगे। अपन इस पर ग्रिल दबाएंगे, उसके बाद सिलेक्ट, फिर अपन 5 मिनट का टाइमर लगाएंगे। स्टार्ट कर 30 मिनट्स कर देते हैं। 5 मिनट्स अपन को इसको रखना है। चलो ये स्टार्ट हो गया है। अब अपन इसका वेट करेंगे। ये देखो, ये अभी 4 मिनट और हैं। उसके बाद अपन का ये जो पिज़्ज़ा है वो बन जाए। तो आप देख सकते हैं कि अभी बहुत कम सेकंड बचे हैं, सिर्फ 74 बचे हैं। तो चलो इसको करते हैं। 20 सेकंड बचे हैं, आप देख सकते हैं। तो अभी चलो थोड़ा सा और सेकंड वेट करते हैं। अभी एंड हो चुका है, तो चलो इसको खोल कर देखते हैं। ये देखो कितना चीज़ी बना है। चलो अब मम्मी को बोलकर इसको बाहर निकलवाएं। देखो मम्मी बाहर निकाल रहे हैं। वाह, ये बहुत चीज़ी बना है। अब चलो इसको खा कर देखते हैं। तो देखो ये काट रहे हैं मम्मी। वाह, ये बहुत अच्छा लग रहा है। ये देखो, हमने ऊपर से ना वो चिली फ्लेक्स भी और डाला था। इसको 4 पीस में डिवाइड करेंगे अपन।
ये बहुत ज़्यादा गर्म है। यम्मी, ये कटने वाला है बस। ये देखो, ये देखो, ये बहुत ज़्यादा गर्म है। इसको अच्छे से ही करना है आपको आपके घर पर। तो यहाँ ये वाली जो स्लाइस है ये मैं ले रही हूँ, लेकिन ये कट नहीं रहा है, बहुत ज़्यादा गर्म है ये। वाओ, आ गया आ गया आ गया। इस वाले को 1 और ये 2। अब अपन इसको रखकर थोड़ा सा केचप डाल देंगे। बाय गाइस।